हरिओम। हरिओम। क्या नाम है आपका? दिलीप भाई पाठक। दिलीप भाई, कितना एज है आपका? 82। 82। हाँ, हमारे पास क्या समस्या लेके आए थे आप? हम आए थे, कफ सर्दी इतना था कि छाती में दुखता था। बहुत तकलीफ है इनको, तकलीफ बहुत थी। ज्यादा अस्थमा जैसा और पूरा एकदम। कफ भी बहुत निकलता था, खांसी भी बहुत आती थी। लेकिन डॉक्टर साहब ने कमाल कर दिया। मेरा क्या है कि कफ सर्दी बिल्कुल निकल गई, कितने परसेंट? 100%। क्या बात है, ये तो चमत्कार हो गया, आयुर्वेदिक इसलिए चमत्कार। मुझे चमत्कार लगता है। क्या ये बाबा धन्वंतरी का आशीर्वाद है? और आपने जो स्वास्थ्य के साथ वो दूसरा पड़ी की उड़ी की सब मरीज मिला के दिया था, हाँ। उससे आपको आराम हो गया। वो पड़ी की क्या है मेरे को मालूम नहीं। वो सब जड़ी बूटी, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी। वो फिर मुझे लिख देना। पक्का कभी पक्का। भविष्य में हो तो ये ले लो। भविष्य में मतलब हम जब तक है तब तक तो कुछ होगा ही नहीं आपको। जब तक हम धरती पे हैं आपको कुछ नहीं होने वाला है। बहुत अच्छा लगा। क्या बात, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। मैंने शुद्ध भावना से आपको जड़ी आपने तो बूटी दी। बिल्कुल परफेक्ट दवा दी। बहुत बढ़िया। हरिओम। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।